मणि कटक फेमस दहीबरा तो आप बहुत खाइए। आज चलते जा कटक गोटे चोखा मार्केट स्पेशल गुपचुप खाइबा। तो मणि है कि एमती कटक वीक डे 4 बुलू बुलू मुझे पहुंच जाइली कटक नुआ बजार ओभरब्रिज तले गणेश स्पेशल गुपचुप पाखे। भाई पाखे गुपचुप खाइबा 100 गोटे किसी समय अपेक्षा पर मो पाक आसा स्पेशल गुपचुप प्लेट। मणि मात्र 30 टकर मिल जाता 7टा गुपचुप। गुपचुप साइज एत बड़ था जे मो पाटे भी जगह होना। बाकी टेस्ट कथा कहवाक गले पूरा 10 on 10 था। आपण भी ये निहाती ट्राए करूँ। आ रेटिंग्सटा कमेंट बॉक्स जानते।